नाज़रीन कराम, ज़राए के मुताबिक दरियाए सवात में 15 अफराद डूब गए हैं। जी हाँ दोस्तों, सियालकोट से आने वाली फैमिली जो कि सैर व तफरीह के लिए सवात पर आई थी और सेल्फ़ी के शूट में उन्होंने अपनी ही जान गंवा बैठे। नाज़रीन कराम, ये आज की अफसोसनाक ख़बर है। जी हाँ दोस्तों, ज़राए के मुताबिक अभी तक 9 लाशें निकाल ली गई हैं, बाकी का अभी तक कोई भी पता नहीं है। जी हाँ नाज़रीन कराम, वहाँ के रहायश पजीरों का कहना है कि पूरा 1 घंटा वो मदद को देखते रहे लेकिन कोई ना पहुँचा। रेस्क्यू को भी इतला की थी मगर वो वक्त पर ना पहुँच सकी।